इंडिया टीवी न्यूज 24/7 सबसे आगे, सबसे तेज। हाल ही में हुए सीएम योगी के क्षेत्र गोरखपुर में व्यापारी मनीष गुप्ता की हत्या, जो कानपुर का निवासी था, उस हत्याकांड की सीबीआई जांच की मांग को लेकर जिला कलेक्ट्रेट पर सपा नेता कमाल अहमद खान ने सैकड़ों संख्या में लोगों के साथ उत्तर प्रदेश राज्यपाल के नाम जिलाधिकारी के माध्यम से ज्ञापन दिया। इस दौरान कमाल अहमद खान ने कहा कि गोरखपुर के रामगढ़ ताल के पास एक होटल में मनीष गुप्ता रुके हुए थे। चेकिंग के दौरान रामगढ़ थाने की पुलिस बल द्वारा व्यापारी मनीष गुप्ता को पीट कर हत्या कर दी गई। वहीं कहा कि जबकि गोरखपुर मुख्यमंत्री का गृह जनपद है, ये घटना पूरे प्रदेश को शर्मसार कर रही है। इसके पूरे प्रदेश में जनता कड़ी निंदा कर रही है। दूसरी तरफ मनीष गुप्ता की पत्नी और परिवार द्वारा लगातार इंसाफ की गुहार लगाई जा रही है, लेकिन सरकार द्वारा अभी तक कोई इंसाफ नहीं मिला। मामले को लेकर जिलाधिकारी के माध्यम से राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन दिया और मांग की पीड़ित परिवार को 2 करोड़ का मुआवजा दिया जाए और मनीष गुप्ता की धर्मपत्नी को एक सरकारी नौकरी। इस दौरान सैकड़ों संख्या में समाजवादी पार्टी के जिला सपा महासचिव कमरुज्जमा, रमजान अली, जिला पंचायत सदस्य सहित सैकड़ों की संख्या में लोग मौजूद रहे। गोरखपुर पुलिस के द्वारा कानपुर के जो रहने वाले मनीष गुप्ता व्यापारी थे, जो गोरखपुर गए थे व्यापार के संबंध में, और वहाँ क्या कहते हैं एक होटल में रुके हुए थे, और उस होटल में चेकिंग के दौरान गोरखपुर पुलिस बल के द्वारा चेकिंग के दौरान जो है उन्हें पीट करके बर्बरता से मार दिया गया, उनकी हत्या कर दी गई। उसी हत्या के संबंध में हम लोग उस परिवार को इंसाफ दिलाने के लिए आज यहाँ जिला कलेक्ट्रेट आकर के ज्ञापन देने काम कर रहे हैं। हमारी मांग है कि मनीष गुप्ता के परिवार को जो है 2 करोड़ रुपया आर्थिक मदद करें सरकार, और मनीष गुप्ता के पत्नी को नौकरी दे, और उनके बच्चे को जो है अच्छी शिक्षा देने के लिए दिया जाए, ताकि उनका परिवार किसी व्यवस्था से वंचित ना रहे। और ये वर्तमान की जो हुकूमत है भारतीय जनता पार्टी की, ये बहुत ही अपराधों से भरी हुई सरकार है। ये इस सरकार से हम लोग यही मांग करते हैं कि सरकार इस्तीफा दे जो है। सिद्धार्थनगर से संवाददाता तौहीद खान की रिपोर्ट।